हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आज का ब्लॉग स्टार्ट होता है हमारे श्री गणेश मंदिर से। अरे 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 अरे, सब डर गए। कुत्ता भी डर गया, फिर सब आंटियाँ भी डर गई। हा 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 हा। चलिए गाइस, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ हमारे मूछे वाले शंकर जी। मूछे वाले शंकर जी के दर्शन कराऊँगा मैं अपने चंदौसी के। चलिए गाइस, चलते हैं। गाइस देखिए, हमारे भोलेनाथ मूछे वाले मंदिर पर कितनी भीड़ लग रही है। भीड़ बेटा, बाहर से दर्शन कर लो, बाहर से। गाइस बहुत मुश्किल है आपको दर्शन कराना, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो पा रहा है। और मैं तो वैसे भी जूते पहना हुआ हूँ, अगर मैंने जूता उतारा गायब होने पक्के हैं। उतारूँगा अभी, कहाँ जगह भी तो ना है। गाइस सॉरी, मैं आपको दर्शन नहीं करा पाऊँगा। तो गाइस आप लोगों ने देखा कितनी भीड़ है। तो गाइस चलते हैं, हम दर्शन तो कर नहीं पाए भोले बाबा के। मैं किसी दिन और आपको कराऊंगा और यहीं पे हमारा ब्लॉग ख़त्म होता है। अब मैं चलता हूँ घर, भूख लग रही है। आज मेरा फास्ट था, खाना पीना खाऊंगा। टाटा बाय, अगले ब्लॉग में मिलते हैं गाइस, बाय।